माय फ्रेंड्स, दोस्तों आज मैं आपके सामने एक दफ़े एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, आज की मेरी वीडियो किसी फिश के ऊपर नहीं है, बल्कि मेरे इस पेयर के ऊपर है। पैरिट और फ्लावर ऑन का जो लग है, मेल फ्लावर ऑन और फीमेल पैरिट है। ये देख सकते हैं आप सब कि इन्होंने मेरे वीडियो में फर्स्ट टाइम अभी पेयर लगा रहे हैं। पहले मैंने पार्टीशन की हुई थी। आज मैंने जब एक्वेरियम का पानी किया चेंज, उसके बाद मैंने पार्टीशन हटाई है, तो आप ये देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इनका पेयर लगाना इतना मुश्किल नहीं है, बस आपने इनको अच्छा इन्वायरमेंट देना है, अच्छी फीड देनी है, टेम्परेचर अच्छा रखना है और ज़्यादा फिशेस नहीं रखनी। अब ये देख सकते हैं मेरा एक्वेरियम बिल्कुल खाली है। पहले मेरे पास बहुत ज़्यादा थी, आपने पहली वीडियो में भी देखी होगी, पर मैंने इनका पेयर लगवाना से वजह से मैंने ये फिशेस रखी हैं। एक दफ़े इनका पेयर बन गया, उन्होंने ब्रीड करना शुरू कर दी। फिर अगर हम बीच में पार्टीशन करके फिशेस रख भी लेंगे तो कोई मसला नहीं होगा। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।